दोस्तों अभी ये प्लम्बिंग चालू है। ये कमोड का पाइप है, इधर वाई टी लगा के हमने शू बैंड मार के देखो इधर सादे भांडे के लिए पॉइंट दिया है। ये अंडरग्राउंड पाइपलाइन भी और उसके साथ ही भांडा बेटा ये 4 इंची पाइप है टॉयलेट का और ये बाथरूम का। ये देखो बाथरूम का फिटिंग किया है। ये देखो ऊपर पॉइंट गया गीजर के लिए। ये हो गया कमोड के पॉइंट 2 और एक फ्लश टैंक का वो टंकी बनने के लिए आधे का पाइप लगाया 1 इंची पाइप। वो देखो शावर के लिए कंसील कॉक लगा के 2 पॉइंट ठंडे गर्म का दिया है। एक गीजर के पॉइंट ये 2, इधर एक कंसील कॉक और 2 नल ठंडा गर्म ये शावर के लिए है। दोस्तों ऐसा ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन